क्या कर रही हो? कुछ नहीं, नागिन देख रही हूँ। टीवी में या शीशे में? टीवी में। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। हेलो दोस्तों, क्या हाल है आप सबके। वेलकम है आप सबका वन विद मिनाल के पार्ट 5 सीरीज़ में। सोशल मीडिया से चुनकर लाई गई बहुत ही ज़बरदस्त फ़नी वीडियोस आप लोगों के साथ शेयर की गई हैं, को बगैर स्किप किए देखिएगा। चलते हैं वीडियो की तरफ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। आजकल तो आप लोगों को पता ही है हर तरीके के इफ़ेक्ट आ गए हैं, तो यहाँ भी कुछ इस तरीके से ही इफ़ेक्ट का इस्तेमाल किया गया है। यहाँ पर 3 बाइक सवार पर और इमरान खान, नवाज शरीफ और बिलावल की फ़ोटो लगा दी गई है और ये आपस में किस तरीके से गुफ्तगू कर रहे हैं। अपने ना मेरा स्कूटर समझी बैठू, बड़ा ये थे पाडे खामने आए हैं। क्या सही है डाडे, तुम बना लो, मेरा स्कूटर बिल्कुल फालतू है। इस वीडियो में आप देखेंगे कि बाबा जी अपना जादू किस तरीके से इस्तेमाल करते हैं। वो भूतों को अपने करीब आने से किस तरीके से रोकते हैं। दुनिया कितनी तेज़ी से आगे बढ़ रही है, यहाँ आप देख सकते हैं कि आर्टिफिशियल भूतों का भी ज़माना आ गया है। और यहाँ पर तो जी हो रहा है बहुत ही खूबसूरत प्रैंक। कितना मज़ा आता है इस प्रैंक में, आप लोगों को पता ही नहीं चलता है कि हमारे साथ प्रैंक हो जाता है। ये 3 टांगों वाला इंसान देखकर तो आप बहुत ही ज़्यादा हैरान हो गए होंगे। अगर आपके समझ आ जाए ये क्या है तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और इन भाई साहब को देखो, जब इतना डर लग ही रहा था तो क्या ज़रूरत थी ऐसे काम करने की। इसके बाद प्रोग्राम जारी रहा या खत्म? नहीं, प्रोग्राम किधर जारी रहा, प्रोग्राम तो बढ़ गया। और मदद तो मदद है, इंसान को मदद करते रहना चाहिए, चाहे वो मदद किसी भी तरीके की हो। तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। नो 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 नो। वीडियो पसंद आई है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।